बैक टू द चैनल गाइस, मैं हूं अमर और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल चुमू व्लॉग में। आज के व्लॉग में मैं आपको लेके चलूंगा हुंड्रू फॉल्स, जो कि लोकेटेड है हजारीबाग से अप्रोक्सीमेटली 90 किलोमीटर इन द एरिया ऑफ ओरमांझी। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। लेट्स एंजॉय द सॉन्ग। दोस्तों, अगर ये व्लॉग आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही दें।